أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات اور خواتین اسلام خیرکم یا خیر الناس کا یہ جو سلسلہ ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں آج اسی سلسلے کا ایک اور مسئلہ آج آپ کے سامنے بیان کرنے جا رہا ہوں امت محمدیہ کے کچھ خوش قسمت لوگ ایسے ہیں کہ جن کو نبی علیہ السلام نے ان کی خصوصیات کی وجہ سے دوسروں کے مقابلے میں ممتاز نمایاں یا بہتر ہونے کا سرٹیفکیٹ عطا فرمایا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں کے مقابلے میں ان کو فضیلت عطا فرمائی ہے. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ الگ موقعوں پر الگ الگ مناسبتوں سے اور الگ الگ اعمال کے حوالے سے بیان کی. اس سلسلے میں آج ہم جن کے بارے میں سننے جا رہے ہیں وہ ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کی جماعت. صحابہ کرام اس امت کا سب سے بہترین طبقہ ہے, سب سے بہترین نسل ہے جو امت محمدیہ میں پیدا ہوئی یا ہو سکتی ہے. جس طرح امت محمدیہ کو اللہ تبارک و تعالی نے پچھلی ساری امتوں پر فضیلت عطا فرمائی ہے, اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کو اپنے بعد میں آنے والی تمام نسلوں پر اللہ تعالی نے فضیلت عطا فرمائی. امت محمدیہ سب امتوں میں سب سے افضل ہے, تو امت محمدیہ کی تمام نسلوں میں نسل صحابہ سب سے زیادہ فضیلت والی نسل ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی فضیلت کا تذکرہ کرتے ہوئے بہت ساری باتیں بیان فرمائیں. اس سلسلے میں سب سے جامع ترین جو بات ہے وہ صحیح بخاری و مسلم کے اندر حضرت عمران ابن حسین اور حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما وغیرہ ان کی روایت سے یہ الفاظ آئے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ خیرکم قرنی, تم میں یعنی امت محمدیہ کے لوگوں تم میں سب سے بہتر میرے زمانے کے لوگ ہیں, میری صدی کے لوگ ہیں, یا میں جس نسل میں ہیں میرے دور کے جو لوگ ہیں وہ ہیں. صحابہ کو نبی علیہ السلام نے سب سے بہتر نسل قرار دیا. دوسری روایت میں کہا خیر الناس قرنی, لوگوں میں سب سے بہتر میری صدی ہے یعنی میری صدی کے لوگ ہیں, یہ نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین اس امت میں سب سے افضل, سب سے برتر, سب سے بہتر نسل ہیں, مومنین میں سب سے اونچے درجے کے مومن. ان میں آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق رکھنے والے صحابہ بھی ہیں اور نبی علیہ السلام کے خاندان سے باہر لیکن نبی علیہ السلام سے رشتہ رکھنے والے صحابہ بھی ہیں, قریشی بھی ہیں, انصاری بھی ہیں, اور وہ صحابہ بھی ہیں جن کا نہ قریش سے تعلق تھا نہ انصار سے تعلق تھا لیکن اسلام کا رشتہ, نبی علیہ السلام کی صحبت کا رشتہ ان کو نصیب تھا. یہ صحابہ نبی علیہ السلام کے جلیل القدر ساتھی, یہ وہ جماعت ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنی آنے والی اگلی تمام نسلوں سے زیادہ بہتر قرار دیا. ہم جب خیر الناس کا تذکرہ کر رہے ہیں, سب سے بہتر لوگوں کا تذکرہ کر رہے ہیں, تو پھر ان بہتر لوگوں کو بھی پہچاننا چاہیے جن کو اللہ تعالیٰ نے ہم سے بہتر قرار دیا ہے اور جن کی برابری کرنے کا حوصلہ ہم اور آپ کے اندر نہیں, یا ہم اور آپ جن کی برابری نہیں کر سکتے. میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مستدرک حاکم وغیرہ کی روایت میں یہ بات بیان فرمائی ہے کہ صحابہ بھی نبی علیہ السلام کی صحبت کے لیے اللہ تعالیٰ کا انتخاب تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے لیے اللہ تعالیٰ کا انتخاب تھے, تو اس نبی کی صحبت کے لیے, ان کی نصرت کے لیے, ان کی مدد کے لیے صحابہ کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا انتخاب تھے. اور جب نبی علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا انتخاب ہو کر سب سے بہتر نبی ہیں, تو صحابہ کرام
अल्लाह ताला का इंतखाब होकर सबसे बेहतर उम्मती हैं, सबसे बेहतर नस्ल हैं, ये बात हम और आपके समझ में आनी चाहिए। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत जो मुस्तदरक हाकिम में है, उसके अल्फाज यूं हैं, कहते हैं इन्नल्लाह नज़र इलल इबाद, अल्लाह ताला ने बंदों को देखा, फमकतहु अरबहुम व अजमहुम, क्या अरब क्या अजम सब जगह इस कदर ज्यादा अल्लाह ताला से बगावत, अल्लाह ताला के साथ शिर्क, अल्लाह ताला की नाफरमानी, अल्लाह के दीन से दूरी के सब अल्लाह ताला को नाराज करने वाली हालत में जी रहे थे। इस हालात में अल्लाह ताला ने नज़र इला कुलूबिल इबाद, अल्लाह ने बंदों के दिलों को देखा, फवजद कल्ब मुहम्मद खैर कुलूबिल इबाद, तो अल्लाह ताला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को सबसे बेहतर दिल पाया। अल्लाह तबारक व तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को सबसे अच्छा दिल कहा, खैर कुलूबिल इबाद, बंदों के दिलों में सबसे अच्छा दिल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को पाया। तो अल्लाह ताला ने क्या किया, अल्लाह ताला ने आपको नबी बनाकर मुंतखब किया, नबूवत के लिए इंतखाब कर लिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल का इंतखाब किया कि आपके दिल पर अल्लाह ताला वो किताब उतारे जो अल्लाह ताला का कलाम है, और आपको अल्लाह ताला ने नबूवत की जिम्मेदारी के लिए मुंतखब किया। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु आगे फरमाते हैं, थुम्मा नज़रा इला कुलूबिल इबाद, अल्लाह ताला ने फिर से बंदों के दिलों को देखा, فوجد قلوب اصحاب محمد خير قلوب العباد بعد قلب محمد, محمد صلى الله عليه وسلم के दिल के बाद बंदों में जिनको सोहबत के लिए अल्लाह ने मुंतखब किया, सहाबा जो बने, उन लोगों के दिलों को अल्लाह ताला ने सबसे बेहतर दिल पाया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको मुंतखब किया, और फिर अल्लाह ताला ने उनको अपने नबी के वजीर, अपने नबी के मुआविन और मददगार बना दिया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जलीलुल कद्र सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फुकहाए सहाबा में से हैं, सहाबा में से वो सहाबी हैं जो इब्तिदाए इस्लाम में इस्लाम कबूल करके नबी अलैहिस्सलाम के साथ पूरी जिंदगी गुजार कर नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बाद एक लंबी मुद्दत तक बाहयात रहे हैं। इनका अपना ये मानना है कि सहाबा भी अल्लाह ताला का इंतखाब थे, ये इस बात की दलील है कि नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सबसे बेहतर दिल वाले सहाबा, सबसे बेहतर दिल वाले लोग के हैसियत से मुंतखब शुदा अफराद हैं। हाजिने गिरामी, ये बातें मेरे और आपके सामने इस मसले को वाजे करती हैं कि सहाबा किराम रिजवानुल्लाह तआलैहिम अजमईन मेरे और आपके सामने खैरुन्नास की फहरिस्त में नबी अलैहिस्सलाम के बाद दर्जा पाने वाले लोग हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा का दर्जा आता है। बसा औकात एक आदमी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब तज़किरा आता है तो आदमी ये कहता है कि भाई नबी तो नबी थे, कौन नबी अलैहिस्सलाम की बराबरी कर पाएगा। एक अजीब तमाशा आपको बताना चाहता हूं, कुछ लोग जब नबी अलैहिस्सलाम की इत्तिबा और पैरवी की बात की जाती है तो लोग ठट्टा मजाक उड़ाते हैं, लोग ठट्टा मजाक उड़ाते कहते हैं तुम और अल्लाह के नबी के जैसा अमल करोगे। सुभान अल्लाह, इन नादानों को क्या कहा जाए, नबी अलैहिस्सलाम के जैसा अमल करने का मतलब आपकी इत्तिबा है, आपके नक्शे कदम पर चलना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर इबादत करना है, वरना ये दुनिया का कोई मुसलमान नहीं मानता कि नबी अलैहिस्सलाम के तरीके पे हू बहू नमाज पढ़ ले तो उसकी नमाज नबी जैसी नमाज हो जाएगी, यानी उन्हीं के दर्जे की नमाज हो जाएगी, ये कोई नहीं मानता, ये कोई नहीं मानता। नबी अलैहिस्सलाम का जो हुजूर कल्ब है, नबी अलैहिस्सलाम की इबादत में जो कैफियत है, उस कैफियत को पाना किसी उम्मती के बस की बात कहां हो सकती है। तो ठट्टा मजाक उड़ाने वाले लोगों को पहले ये समझना चाहिए कि नबी अलैहिस्सलाम के तरीके पर अमल करना, नबी के जैसा अमल करने का मतलब नबी की बराबरी करना नहीं है, बल्कि नबी की इक्तिदा, नबी की इत्तिबा, नबी की पैरवी करना मुराद है, एक बात। और दूसरी बात, ऐसे नादानों के लिए शायद ये बात कारामद हो कि अगर तुम्हें लगता है कि नबी अलैहिस्सलाम के जैसे तरीके पे अमल करना ये नामुमकिन है, जैसे तुम लोगों को बताना चाहते हो कि नबी अलैहिस्सलाम की बराबरी कहां कर सकते हो, और लोग बसा औकात ये कहते भी हैं हम कहां नबी, कहां नबी अलैहिस्सलाम
अल्लाह ताला ने आपको मासूम बनाया था, अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलाम को बड़ी खुसूसियात अता फरमाई थी, उनको देखना चाहिए कि सहाबा ने कैसे अमल करके दिखलाया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उस्वा था, जो नमूना था, उसे सहाबा किराम ने अपनी जिंदगियों में कैसे अपनाया है। आप और मैं अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी की हैसियत से देखते हैं तो नबी के बाद सहाबा का दर्जा है। सहाबा तो इंसान थे, सहाबा तो आम इंसान थे, नबी नहीं थे ना, सहाबा इंसान थे, लेकिन अल्लाह ने जो फजीलतें अता की हैं उन फजीलतों के हामिल होते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर जैसा अमल करके उन्होंने दिखलाया बतलाया है, उस पर हम और आपको चलने की कोशिश करनी चाहिए। आज आप हजरात और ख्वातीन के सामने मैं इस मसले की वजाहत करना जरूरी समझता हूं कि हम कुरान और सुन्नत पर ईमान लाते हैं और कुरान और सुन्नत पर हमारा ईमान वैसा होगा जैसे सहाबा ने ईमान लाया था। क्यों? इसलिए कि नबी अलैहिस्सलाम के बाद खैरुन्नास, सबसे बेहतर कोई लोग थे तो वो सहाबा थे, सबसे ज्यादा किसी का ईमान था तो वो सहाबा का था, सबसे ज्यादा बेहतर अमल करने वाले कोई थे तो सहाबा के थे, तो हम भी उन खैर के खैरुन्नास बेहतर लोगों जैसे बनने की कोशिश करें। नबी अलैहिस्सलाम हमारे लिए उस्वा है और नबी अलैहिस्सलाम के बाद नबी के दीन पर चलने के मामले में सहाबा कराम को अल्लाह ताला ने हमारे सामने एक मिसाल, एक नमूने के तौर पर पेश फरमाए। इसीलिए कुरान मजीद के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار کا تذکرہ کیا, انصار و مہاجرین کا تذکرہ کیا, سابقین اولین کا تذکرہ کیا, اس کے بعد اللہ نے کہا والذین اتبعوهم باحسان, جو ان کے نقش قدم پر چل کر دکھائیں۔ ناظرین کرام, हम बात कर रहे हैं सबसे बेहतर लोगों की, तो हमारे ईमान और अकीदे का यह हिस्सा है कि सहाबा किराम अल्लाह के नबी के बाद सबसे बेहतर लोग हैं, इस उम्मत में सबसे बेहतर लोग हैं। आप कौन सा नमूना देना देखना चाहते हैं? तकवे का, तहारत का, हया का, अखलाक का, पाकीजगी का, इफ्फत का, दुनियादार से बचने का, दुनिया के फितनों से दूर रहने का, दीन की खिदमत का, दीन के इल्म का, किस नाहिये से देखना चाहते हैं? हर मामले में सहाबा आपको सबसे बेहतर नजर आएंगे। यहां मैं आपके सामने एक मसला जो इल्मी मसला है लेकिन अवामुन्नास के अंदर आज बहुत ज्यादा खास तौर पर सोशल मीडिया और यूट्यूब वगैरह के जरिए लोगों के अंदर यह मसला चल पड़ा है, वो मसला यह है, क्या नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा के बाद आने वालों में से कोई नबी अलैहिस्सलाम के सहाबा की बराबरी कर सकता है? आप ये बात याद रखें, अहले इल्म हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाहि अलैह ने यही जो हदीसें खैरुन्नास करनी या खैरुल कुरून इस जैसी हदीसों की शरह करते हुए ये बात नकल की है, हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं कि अहले इल्म का इस बात पर इत्तिफाक है कि जो सहाबा नबी अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए, आपके साथ रहे, आपकी तरबियत में रहे, सोहबत में रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंग में निकले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुबह शाम साथ रहे, बाद में आने वाला कोई उम्मती कितना ही बाकमाल हो जाए वो इन सहाबा से ज्यादा अफजल हरगिज नहीं हो सकता, इन सहाबा से ज्यादा अफजल नहीं हो सकता। अलबत्ता एक मसला है, आप जानते हैं कि हज्जतुल वदा में कुछ सहाबा ऐसे भी हैं, सहाबी हर वो मोमिन मुसलमान जिसने नबी अलैहिस्सलाम को ईमान की हालत में देखा हो और ईमान की हालत में वफात पाली हो तो वो सहाबी। अब बाद सहाबा ऐसे हैं जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को हज्जतुल वदा के मौके पर सिर्फ देखा है दूर से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज में सिर्फ शरीक रहे, उसके अलावा ना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठकर लंबी मुद्दत गुजारी है, ना आपसे इल्म सीखा है, ना आपके साथ शरीक रहे, क्या ऐसे किसी सहाबी से कोई बाद में आने वाला उम्मती अफजल हो सकता है? इस सवाल के जवाब में हाफिज ने हजर रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा कि इस मसले में भी जुमहूर उलमा का मौकिफ यह है कि नहीं, सोहबत का शरफ, सहाबी होने वाली फजीलत इतनी बड़ी फजीलत है कि बाद आने वाला कितना ही बड़ा आलिम हो, कितना ही बड़ा मुत्तकी बाअमल इंसान हो, कितना ही बड़ा वली क्यों ना हो जाए, किसी सहाबी से ज्यादा अफजल नहीं हो सकता। यह जुमहूर उलमा का मौकिफ है। अलबत्ता अल्लामा इब्ने अब्दुल बर रहमतुल्लाहि अलैह ने
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक आध हदीस की रोशनी में, जिनमें नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी उम्मत की मिसाल बारिश के जैसी है कि पता नहीं कि इसके इब्तिदाई हिस्से में ज्यादा खैर होगा या इस बारिश के इख्तितामी हिस्से में ज्यादा खैर होगा। अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत को बारिश से तशबीह देते हुए दोनों एहतमाल जिक्र किए हैं। और दूसरी बात, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ जो आखिरी जमाने में ईमान वाले होंगे उन लोगों में से बाज को क्या, ऐसे बाज सहाबा जिन्होंने सिर्फ नबी अलैहिस्सलाम को देखा है, सोहबत का लकब मिला है, सोहबत का शरफ मिला है, उनसे अफजल हो सकते हैं। तो इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह अलैह ने यह बात कही है कि ये बाज सहाबा से, ऐसे बाज लोग सहाबा से अफजल हो सकते हैं। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि जुम्हूर अहले इल्म ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह जो हदीस है कि खैरुल कुरून खैरुन नास करनी, सबसे बेहतर लोग मेरे जमाने के लोग हैं, इस हदीस की रोशनी में कहा है कि सहाबा बहैसियत जमात भी सबसे अफजल हैं और बहैसियत अफराद भी, बहैसियत अफराद भी अफजल हैं। और वल्लाहु आलम, राजह कौल यही है कि वो सहाबी भी जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम को सिर्फ देखा है, उस सहाबी को भी अल्लाह तबारक व तआला ने यह फजीलत अता की है कि बाद में आने वाले लोगों से ज्यादा वो अफजल हैं। हाजिन गिराम, आप और मैं जब इस हकीकत को सुन रहे हैं, इस मसले को सुन रहे हैं, तो आपके सामने जो बात मैं रखना चाहता हूं असल में वो ये है कि जब अहले सुन्नत वल जमात के उलमा का, और अगर जुमहूर उलमा का मौकिफ अगर लें तो अलल इतलाक तमाम सहाबा, तमाम सहाबा, कोई भी सहाबी क्यों ना हो, वो सहाबी नबी अलैहिस्सलाम की बकिया सारी उम्मत और उम्मतियों से ज्यादा अफजल है, वो सहाबी नबी अलैहिस्सलाम के बाद में आने वाले तमाम उम्मतियों से ज्यादा अफजल है, अगर ये बात साबित शुदा है तो फिर इसका मतलब यह हुआ कि सहाबा कराम रिजवानुल्लाह तआला अजमाइन नमूना है कि हम उनको देखकर उनके जैसा ईमान लाने की कोशिश करें, उनके जैसा अमल करें, उनके जैसा बनने की कोशिश करें, उनकी सीरतों को पढ़ने पढ़ाने का एहतमाम करें ताकि हम भी उनकी तरह बेहतर लोग बन सकें। आज हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं वह खैरुन्नास, सबसे बेहतर लोगों का हम तज़किरा कर रहे हैं। तो सहाबा सबसे बेहतर लोग हैं ईमान में, अमल में, अखलाक में, मुआमलात में, किरदार में, हया में, उनकी एक एक चीज के अंदर सबसे बेहतर कौम है। तो हम और आपको उन जैसा बनने के लिए उनकी सीरतों को पढ़ने का, उनकी सीरतों को सुनने सुनाने का और उनके नक्शे कदम पर चलने का एक अपना मामूल बनाना चाहिए, कोशिश हमारी और आपकी जिंदगी में होनी चाहिए। और ये बात भी याद रखें कि कोई भी इंसान जिनको अल्लाह ताला ने खैर उम्मत कहा है, खैरुन्नास कहा है या खैर उम्मती अल्लाह के नबी ने कहा है, उनमें से किसी की तनकीस करके, उनमें से किसी का रुतबा घटा के, उनमें से किसी की शान में गुस्ताखी करके कोई बेहतर नहीं बन सकता। बेहतर को बरतर, बेहतर को कमतर साबित करने वाला कोई बदतर ही हो सकता है, वो कभी बेहतर इंसान नहीं हो सकता। ये सबक भी हम और आपको सीखना चाहिए। खैरुन्नास का ये जो सिलसिला हमने शुरू किया है, इस सिलसिले में सहाबा का ये दर्जा हमें जिंदगी भर याद रखना चाहिए कि जब सहाबा का तज़किरा आए तो हम अपना कलम रोक लें, अपनी जबान रोक लें, अपने दिलो दिमाग को गलत अंदाज में सोचने से रोक लें, हम अपने आप को रोक लें, कहें ये वो कौम है जो अल्लाह ताला का इंतखाब थे नबी की सोहबत के लिए। हम क्या, हमारी बिसात क्या, हम क्या, हमारी तहकीक क्या, हम क्या, हमारा इल्म क्या, हम क्या, हमारी समझ क्या, और हम क्या, हमारी दीनदारी क्या, हमारी अमानतदारी क्या, हम क्या, हमारा तकवा क्या। सहाबा वो जमात हैं जो सहाबा जो उम्मत में सबसे बेहतर लोग हैं, ये वो हैं जिनको देख कर हम रास्ता जो है पाते हैं। जैसे अंधेरी रात में सूरज तो गायब ही रहता है, चांद भी ना हो, चांद की चांदनी भी ना हो, तो फिर आसमान पे चमकते सितारे ही लोगों की रहनुमाई का काम करते हैं। सहाबा वो सितारे हैं जो अंधेरी रात में फितरों के जमाने में हमारे और आपके लिए उस रहनुमाई का काम अंजाम देते हैं। उनसे रहनुमाई हासिल करो, उनकी खूबसूरती को देखकर खुशी महसूस करो। तारे गिनकर तारों की तनकीस करने का मिजाज किसी पागल इंसान का ही हो सकता है, ये बात हम और आपको समझनी चाहिए। नाज़रीन किराम, हम इस मसले का एक और पहलू भी आपके सामने रखना चाहेंगे, लेकिन वो बात हम अगले दर्स के अंदर रखेंगे। आज हम जो बात छेड़े आपके सामने वो ये कि सहाबा खैरुन्नास, लोगों में सबसे बेहतर लोगों का जब तज़किरा आएगा तो नबी अलैहिस्सलाम के बाद इन जलीलुल क़द्र सहाबा का तज़किरा आएगा। हमारा काम क्या है,
उनको देखकर हम सीखें, उनको पढ़कर हम उनके नक्शे कदम पर चलें, उनकी जिंदगियों से हम रोशनी हासिल करें, यह देखें कि इसी कुरान और सुन्नत पर उन्होंने अमल किया तो कैसे अमल किया है, हम भी उनके नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करें। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला अच्छे लोगों की हमें सही पहचान अता फरमाए और हमें उनके नक्शे कदम पर चलने वाला मुसलमान बनाए। आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।